एक बार तो चेक करता हूँ ना, मैं चेक करके फिर बताता हूँ आपको मैंने मैन्युफैक्चर बाय है यहाँ पे व्हाट्सएप पे देख रहा हूँ, व्हाट्सएप पे क्वालिटी डाउन हो जाती है तो उस वजह से क्लियर नहीं है। मैं देखता हूँ सर ना एक बार फिर बताता हूँ आपको। नहीं सर वो यही प्रोडक्ट यही जाएगा।